दोस्तों इस परिंदे को देखें, इसमें आपको अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी कुदरत नजर आएगी। इस परिंदे का नाम है वुडपेकर्स, जो दरख्तों में सुराख करके अपना घर बनाता है। लेकिन जिस हिसाब से दरख्तों में चोंच मारता है, अगर यहाँ पर कोई इंसानी दिमाग होता तो उसका भेजा तक बाहर आ जाता, क्योंकि ये दरख्तों में सुराख करने के दौरान 1400 ग्राम यानी 1.2 टन की फोर्स लगाता है। अब यहाँ पर अल्लाह पाक की कुदरत देखें। ये सबसे पहली बात, अल्लाह पाक ने इसका दिमाग छोटा बनाया है, जिसकी वजह से इसके दिमाग पर स्ट्रेस कम पड़ता है। और दूसरी बात, इसके दिमाग के ऊपर हाइयो हेडबोन इसके दिमाग की एक सीट बेल्ट की तरह हिफाजत करती है, जिसकी वजह से प्रेशर इसके दिमाग पर कम असर करता है। भला बना सकता है ऐसा अल्लाह ताला के सिवा कोई?